अचानक आपके शहर में सायरन बजने लगे, जोर जोर की आवाजें आने लगे और कोई बोले एयर अटैक होने वाला है। इससे आपको डरना नहीं है और जान लीजिए कि आपको करना क्या है, क्योंकि भारत पाक तनाव एक बार फिर खामोश हलचल में बदल चुका है। सायरन का मतलब है खतरा नजदीक है। उस वक्त बिल्डिंग से बाहर मत भागिए, सीढ़ियों की बजाय बाथरूम या स्टोर रूम जैसे मजबूत कमरे में छिपिए। शीशे और खिड़कियों से दूर रहे, वो आपके सबसे बड़े दुश्मन बन सकते हैं। अफवाहों पर नहीं, सिर्फ प्रशासन की बात मानिए और सबसे जरूरी बात, डरिए मत, तैयार रहिए। ये वॉर नहीं, अभी सिर्फ वार्निंग है, लेकिन जब आसमान में सायरन गूंजे तब आपकी समझदारी ही आपकी ढाल होगी। क्या आपके शहर में सायरन सिस्टम है? कमेंट करके जरूर बताइएगा।